अगर बाइक स्टार्ट करते हैं और सलेंसर से फट फट की आवाज आता है दोस्तों, तो आप अपने बाइक का टंकी ढक्कन इस तरीके से खोलें और इसे जरूर से चेक करें। यहाँ पे जब पानी जो दोस्तों यहाँ पे नीचे नहीं जा पाता है, यहाँ से एयर जाता है और पानी उस यहाँ से निकलता है, लेकिन जब पानी नहीं जा पाता है तो टंकी के अंदर चला जाता है। तब जब स्टार्ट करते हैं तो फट फट छींकता है दोस्तों। तो इसको आप इस तरीके से साफ करें। क्लच वाला वायर है हमारे पास, तो इसको हम इसके अंदर डालेंगे और अच्छे से साफ करेंगे। तो इसको हम डालते हैं, देखते हैं साफ होता है कि नहीं होता है। यहाँ से कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। इसके क्या हुआ है, इसका जो टंकी का जो पाइप होता है नीचे लगता है, वो पाइप मुड़ गया हुआ है, इसके कारण से पानी नहीं जा पा रहा है। तो इसको खोलते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको। तो इसको हम खोल दिए हैं फटाफट। उसके बाद में आप यहाँ पे देखेंगे जो पाइप है ये मुड़ गया हुआ है, इसके कारण से पानी जो है नीचे नहीं जा पा रहा है। तो पानी जो है ऊपर ही रुक जाता है। जैसे हम लोग बाइक धुलाते हैं या बरसात में कहीं खड़ा कर देते हैं तो पानी अंदर चला जाता है टंकी में। तो जब स्टार्ट करते थे तो सलेंसर से फट फट आवाज आता था। तो ये पाइप क्या था दोस्तों, ऊपर पानी जो आता था तो यहाँ पे मुड़ा होने के कारण से पानी अच्छे से नीचे नहीं जाता था। तो इसको निकाल लेते हैं बाहर, देख सकते हैं इसके अंदर भी पानी पाइप के अंदर भरा हुआ है क्योंकि मुड़ गया हुआ था। तो इसको हम थोड़ा सा काट के छोटा कर देते हैं, उसके बाद लगाएंगे। इतना मैंने छोटा कर दिया है, अब इसको लगा देते हैं। उसके बाद में आगे आपको वीडियो दिखाते हैं। तो इसको मैंने फटाफट लगा दिया है। अब इसको हम बंद कर दिए। इतना पाइप मैंने काट के थोड़ा निकाल दिया था। अब इसमें पानी डाल के आपको दिखाते हैं कि पानी इसके अंदर जाता है कि नहीं जाता है। तो इसको पानी हम डालते हैं। आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से पानी जो है नीचे जा रहा है। तो अगर आप बाइक स्टार्ट करते हैं और सलेंसर से फट फट आवाज करता है तो इसमें दो प्रॉब्लम हो सकता है। एक तो प्लग जब स्टार्ट हो जाता है तब इस तरीके से आवाज आता है, दूसरा जब टंकी के अंदर पानी चला जाता है तब